Hello everyone, welcome to Marine eTutor YouTube channel. I am Vikas Kumar. Marine eTutor आपके लिए marine technical video lectures लेकर आया है, जिसमें हम marine technical subjects cover करेंगे, like marine auxiliary machine subjects, marine IC engine subjects, some concepts of fire and AMT subject that teach advanced marine technology subjects, AMT subjects that teach marine electrotechnology subjects, and before AMT we also go through about the basic electrical and electronic subject that is BEEE subjects. And some concepts of marine auxiliary machines and ये सारे वीडियो में इस चैनल में कवर की जाएगी. और मैं बस 1 minute brief कर देता हूँ. Today we are going to discuss about the marine boiler subjects and ये सारे content है जो मैं marine boiler subjects में पढ़ाऊंगा. और ये जो 16th content है या 16th module है, ये बहुत ही important होगी. ये वो module है that is mostly asked, always asked and generally asked by IMU exams और by MMD oral surveyors. So, मैं इस सीक्वेंस में जाऊंगा और मैं हर चीज को बेसिक टू एडवांस लेवल तक डिस्कस करूंगा. और टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द ओनली द डेफिनेशन ऑफ बॉयलर एंड व्हाट इज द एप्लीकेशंस ऑफ बॉयलर ऑन बोर्ड शिप्स एंड कंजम्पशन रेट एंड व्हाट टाइप ऑफ बॉयलर इज यूज्ड ऑन व्हाट व्हिच टाइप ऑफ शिप. ये सारे आज कवर करेंगे. आज की बस वीडियो पूरी बेसिक होगी और इसके बाद मैं वाटर ट्यूब बॉयलर पढ़ूंगा, जिसमें मैं पूरी एडवांस्ड कॉन्सेप्ट बताऊंगा, लाइक कंस्ट्रक्शन पार्ट दैट इज इकोनोमाइजर, डी सुपरहीटेड स्टीम ड्रम, वाटर ड्रम, सारे कंस्ट्रक्शंस बताऊंगा और फंक्शंस बताऊंगा. सो डोंट वेस्ट विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम, सो वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट टुडे मरीन बॉयलर. सो बिफोर डिस्कसिंग अबाउट द बॉयलर सब्जेक्ट, वी शुड नो अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ इंजिन. देर आर टू टाइप्स ऑफ क्लासिफिकेशन ऑफ इंजिन. फर्स्ट इज एक्सटर्नल कंबसन इंजिन एंड सेकेंड इज internal combustion engine. The combustion of fuel which takes place outside the cylinder is called external combustion engine, and the combustion of fuel takes place inside the cylinder which is called internal combustion engine. Generally, 2-stroke marine diesel engine or 4-stroke engines are internal combustion engine, but steam engines such as boiler which produce steam, such as boiler which is called external combustion engine. 40 to 50 years पहले रेलवे जो ट्रेन होती थी वो क्या होती थी, एक्सटर्नल कंबसन इंजिन होती थी, वो कोल से चलती थी. बट nowadays प्रोपल्सन, इलेक्ट्रिकल प्रोपल्सन होती है. बट 40 to 50 एक्सटर्नल कंबसन इंजिन होती थी. 40 to 50 years एक्सटर्नल कंबसन इंजिन से ट्रेन चलती थी. तो ये एप्लीकेशन है लैंड एप्लीकेशन से, बट अब नहीं चलती. सो हम लोग अब बॉयलर डिस्कस करेंगे. सो फर्स्ट व्हाट इज बॉयलर. एक्चुअली बॉयलर इज अ प्रेशर वेसल्स व्हिच इज यूज्ड ऑन सी. एक प्रेशर वेसल है जो कि शिप पे भी यूज होती है. एंड बॉयलर इज अ प्रेशर वेसल्स व्हिच इज यूज्ड ऑन शिप्स एंड व्हिच इज यूज्ड टू जनरेट द स्टीम फ्रॉम वाटर. वाटर इज हीटेड टू इवेपोरेट एंड जनरेट स्टीम, एंड द अरेंजमेंट इज सच दैट व्हाट एवर द स्टीम इज जनरेटेड is accumulated inside it and used for further auxiliary purpose or some propulsion purposes also. So boiler एक pressure vessel है जो water से steam produce होती है, water evaporation evaporate होती है और steam produce होती है. वो steam कुछ purpose के लिए हम लोग को superheated steam चाहिए होती है और कुछ purposes के लिए हमें saturated steam चाहिए होती है. तो वो arrangement हम लोग water tube boiler में पढ़ेंगे. और today we are going to discuss about the basic concepts of boiler applications. So there are generally two types of boiler. First is water tube boiler and second is smoke tube or fire tube boiler. ये दोनों भी मैं discuss करूँगा. अगर classification as per pressures की बात करें, there are three types of boiler as per pressure. First is low pressure type of boiler. First is low pressure boiler. Rating is up to 10 kg per centimeter square. Low pressure boiler होती है, उसकी rating 10 kg per centimeter square होती है. Second is medium pressure boiler. Rating is up to 10 kg per centimeter square to 25 kg per centimeter square. थर्ड वन इज हाई प्रेशर बॉयलर.
rating is above over 25 kg per centimeter square, ये हमारा प्रेशर है एज पर क्लासिफिकेशन, ये हमारा बॉयलर है एज पर क्लासिफिकेशन ऑफ प्रेशर। तो लो प्रेशर होती है, मीडियम प्रेशर होती है, हाई प्रेशर होती है, इसकी प्रेशर रेटिंग होती है। जनरली शिप्स में बॉयलर जो होती है ऑक्सिलरी पर्पस के लिए यूज होती है, और नाउ अडेज शिप में हमारा लो प्रेशर टाइप ऑफ बॉयलर होती है वो होती है अल्फा लेवल बॉयलर, जिसकी प्रेशर होती है अप्रोक्स 7.2 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर, और ये हमारा वाटर ट्यूब टाइप ऑफ बॉयलर होती है। तो ये हमारा शिप में यूज होती है अल्फा लेवल टाइप ऑफ बॉयलर, जिसकी रेटिंग होती है 7.2 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। सो ये मैंने देखा प्रेशर बॉयलर रेटिंग अकॉर्डिंग टू द प्रेशर। सो अब मैं आता हूं कि एप्लीकेशंस क्या होती है, व्हाई वी यूज बॉयलर ऑन बोर्ड शिप। जनरली देयर आर तीन एप्लीकेशंस होती है। फर्स्ट एप्लीकेशन फॉर प्रोपल्शन सिस्टम, फॉर प्रोपल्शन सिस्टम। सेकेंड पर्पज होती है फॉर टर्बो जेनरेटर, थर्ड पर्पज होती है फॉर ऑक्सिलरी पर्पजेस, ये बेसिकली थ्री पर्पज होती है बॉयलर को ऑनबोर्ड शिप में यूज करने का। फर्स्ट इज प्रोपल्शन, सेकेंड इज टर्बो जनरेटर, थर्ड इज ऑक्सिलरी पर्पज। प्रोपल्शन सिस्टम मैं जब आफ्टर कंप्लीटिंग बॉयलर पार्ट मैं जब स्टीम इंजीनियरिंग पढ़ाऊंगा तब मैं पूरा प्रोपल्शन पावर सिस्टम बताऊंगा, दैट इज हाउ स्टीम इज प्रोड्यूस फ्रॉम बॉयलर विच ड्राइव्स द टर्बाइन, और यू कैन से एलपी और एचपी टर्बाइन। और उसके बाद में टर्बो जनरेटर भी, जब वाटर ट्यूब बॉयलर जब कंप्लीट करेंगे उसके बाद जो टर्बो जनरेटर बताऊंगा हाउ इट इज ड्रिवन बाय स्टीम। एंड फॉर ऑक्सिलरी पर्पज, जनरली ऑक्सिलरी पर्पज तीन कैटेगरी में डिवाइड होती है। फर्स्ट इज दैट फर्स्ट पर्पज जो होती है सी बॉयलर विच प्रोड्यूस स्टीम। सो ऑक्सिलरी पर्पज के लिए क्या होता है, स्टीम कंज्यूम्ड टू कंपनसेट द लॉस ऑफ बल्कहेड टैंक्स। ओके, क्या होता है कि बल्कहेड टैंक्स जो होती है, फ्यूल टैंक्स जो होती है, वो क्या होता है, हीट लॉसेस में होती है बिकॉज ऑफ कंडक्शन मोड। हीट ट्रांसफर में आपने पढ़ा होगा थर्मोडाइनिक्स में, एक कंडक्शन मोड होती है जिससे हीट ट्रांसफर होती है फ्रॉम हाई टेम्परेचर टू लो टेम्परेचर, और इसके चलते हमारा कुछ हीट लॉसेस होता है। तो सेम शिप में भी टैंक्स होती है, बल्कहेड्स होती है, वहां हीट लॉसेस होते हैं। सो स्टीम्स आर कंज्यूम टू कंपनसेट दी हीट लॉस ऑफ बल्कहेड और टैंक्स, इसलिए ऑक्सिलरी पर्पस में हमारा ये फैक्टर भी आता है। सेकेंड फैक्टर ये होता है, स्टीम आर कंज्यूम टू रेज द टेम्परेचर ऑफ फ्यूल ऑयल टैंक। हमारा स्टीम इसलिए भी यूज होता है ताकि फ्यूल ऑयल की टेम्परेचर को हम लोग इंक्रीज कर दें, बिकॉज जो अभी मरीन डीजल इंजन है वो हैवी फ्यूल ऑयल यूज होती है, और हैवी फ्यूल ऑयल अगर स्टोरेज फॉर्म में है तो वो एज डेंस एज स्टार के लाइक डेंस होती है। सो वो फ्लो नहीं कर सकती है फ्रॉम पंप के थ्रू, वो स्टोरेज टैंक में नहीं जा सकती है, सेटिंग टैंक में नहीं जा सकती। सो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ हीटिंग की जरूरत होती है, स्टोरेज टैंक को हीट किया जाता है स्टीम से ही, और सेटिंग टैंक को भी हम स्टीम से ही हीट करते हैं, और टेम्परेचर में डिफरेंसेस होती है। स्टोरेज टैंक जो होती है उसे हम लोग लगभग 38 टू 40 डिग्री सेल्सियस हीट करते हैं, और जो हमारी सेटलिंग टैंक जो होती है उसे अप टू 50 डिग्री सेल्सियस हीट करते हैं। ओके, तो इसलिए यूज होती है। और थर्ड इज अदर पर्पजेस मैं अभी डिस्कस करूंगा। अब मैं ऑक्सिलरी पर्पज, ये क्या है, एप्लीकेशंस है, क्या क्या एप्लीकेशन है। जनरली अब क्या होता है कि बॉयलर आर नॉट यूज्ड फॉर प्रोपल्शन सिस्टम। बॉयलर अब क्या होता है, अब जनरली हम ऑक्सिलरी पर्पज के लिए बॉयलर यूज करते हैं, जो भी बॉयलर हो, मे बी
एग्जॉस्ट गैस बॉयलर हो या सिंपल वाटर ट्यूब बॉयलर हो, बट हम लोग ऑक्सिलरी पर्पस के लिए ही बॉयलर की यूज करते हैं। तो अब ये मैं जो ऑक्सिलरी में जो थ्री पॉइंट्स बताया हूँ, उसे हम अब मैथमेटिकल अप्रोच से देखेंगे कि हीट कंडक्शन कैसे हो रही है बल्कहेड में और फ्यूल की टेम्परेचर रेज कैसे हो रही है थ्रू स्टीम से। ओके, तो यहाँ पर कुछ मैथमेटिकल एप्लीकेशंस आती है जो मैं आपको डिस्कस करूंगा ताकि आपको बेसिक समझ में आया, कॉन्सेप्ट समझ में आया व्हाई हीटिंग इज रिक्वायर्ड और व्हाई वी कंपनसेट द हीट लॉस ऑफ टाइम। ओके, तो जो फर्स्ट रीजन था हमारा स्टीम कंज्यूम टू कंपनसेट दी हीट लॉस ऑफ टैंक। मैंने पहले भी बोला था टैंक में क्या होता है कि टेम्परेचर डिफरेंस होता है, बल्कहेड में टेम्परेचर डिफरेंस होती है, बल्कहेड और एडजेसेंट बल्कहेड वगैरह में टेम्परेचर डिफरेंस होती है जिसके चलते हीट लॉस होता है। तो उसको कंपनसेट करने के लिए ताकि इफिशियंसी मेंटेन रखे रहे प्लांट्स का और मेन इंजन का, इसलिए हम लोग क्या करते हैं स्टीम का यूज करते हैं। तो यहां पर क्या होता है जो हीट ट्रांसफर होता है, जो हीट लॉसेस होता है, वो होता है हीट ट्रांसफर फॉर्मूला के अकॉर्डिंग क्यू इज इक्वल टू यू ए इन टी यू ए इन टू टी टू माइनस टी वन। क्यू इज इक्वल टू हीट लॉस, क्यू इज इक्वल टू हीट लॉस, यू इज इक्वल टू ओवरऑल थर्मल कोएफिशिएंट व्हिच इज नोटेड बाय वाट पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेल्सियस, A is equal to area of bulkhead in meter square, where T2 is equal to temperature at which tank is maintained and T1 is equal to temperature adjacent to the tank or bulkhead। तो ये हमारा heat loss होता है। अगर हम बात करें sheet में, अगर suppose 6 bulkhead है, 6 tank है, okay? 6 tank है, तो ये हमारा 1 tank का heat loss है, इसे हम Q 0 लेते हैं। तो total heat loss, it denote heat loss, तो QT जो होगा वो Q0 plus Q1 plus Q5 होगा, क्योंकि हमारा 6 टैंक है तो टोटल हीट लॉस हमारा इतना आता है जिसके वाट हमारे यूनिट होगी। तो ये हमारा टोटल लॉस है। नाउ कितना स्टीम फ्लो रेट हो, कितना स्टीम कंज्यूम हो ताकि ये हीट लॉस को कंपनसेट कर सके। कंपनसेट क्यों करना है, क्योंकि प्लांट की इफिशियंसी कम हो जाएगी, हीट लॉस के चलते इफिशियंसी कम हो जाती है, तो इसलिए हम लोग को मेंटेन करना है। तो इसलिए मास फ्लो रेट ऑफ स्टीम, कितना मास फ्लो रेट ऑफ स्टीम फ्लो करे ताकि ये कंपनसेट करे, तो उसके लिए एमएस जो होता है मास फ्लो रेट ऑफ स्टीम इज इक्वल टू टोटल लॉस बाय चेंज इन एंथैल्पी। आई होप यू ऑल नो अवे अबाउट द एंथैल्पी प्रोसेस और चेंज इन एंथैल्पी। सो QT दैट इज टोटल हीट लॉस बाय चेंज इन एंथैल्पी, एंथैल्पी इज किलो जूल पर केजी। अब यहां हमारा जो मास फ्लो रेट होगा वो हमारा केजी पर सेकंड में आएगा, मींस सर्टेन अमाउंट ऑफ केजी पर सेकंड रिक्वायर्ड टू कंपनसेट द हीट लॉस। ओके, सो ये हमारा बेसिक आइडिया है, ये मैथमेटिकल अप्रोच है ऑक्सिलरी बॉयलर की, कि जो हम लोग स्टीम कंज्यूम्ड होती है टू कंपनसेट द हीट लॉस ऑफ बल्कहेड। नाउ सेकेंड पार्ट जो था हमारा स्टीम कंज्यूम्ड टू रेज द फ्यूल ऑयल टैंक। नाउ फ्यूल ऑयल टैंक, जो टैंक में जो ऑयल होती है उसकी विस्कोसिटी हाई होती है, ऑयल को फ्लो के लिए हम क्या करते हैं कुछ हीट करते हैं ताकि ऑयल फ्लो हो, विस्कोसिटी उसकी डिक्रीज करते हैं स्टोरेज टैंक में भेजने के लिए, तो हमारा वहां भी स्टीम कंज्यूम्ड होता है ताकि टेम्परेचर वहां भी हीट ट्रांसफर ही हो रहा है, वो हीट क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है ऑयल को प्रोवाइड कर। तो यहां पर जो हीट रिक्वायर्ड टू इंक्रीज द टेम्परेचर ऑफ फ्यूल ऑयल इज क्यू इज इक्वल टू हीट रिक्वायर्ड टू रेज द टेम्परेचर ऑफ फ्यूल ऑयल इज इक्वल टू एम सीपी
dt. Q is the mean heat which is required to raise the fuel tank. Why? मैंने mean heat क्यों बोला? क्योंकि tank एक नहीं है, numbers of tank है, okay? और steam तो हमारा है, वो boiler से producer है, वो steam सारे tanks में जा रहा है. तो Q is equal to mcp dt. M is equal to mass of fuel in kg जो tank में है, cp is equal to specific heat of fuel oil, dt is equal to change in temperature. और जो टेम्परेचर वो रेज होगी वो डिपेंड ऑन टाइम टी. तो यहां पर टी फैक्टर आ जाती है, टी फैक्टर यहां टी फैक्टर आती है. तो इसलिए हमारा क्यू बाई टी इज इक्वल टू एम सी पी डी टी बाई टी. ये जो क्यू बाई टी है और इज इक्वल टू क्यू डॉट जो है, ये जो क्यू डॉट जो है ये हमारा स्टीम कंज्यूम्ड टू रेज द फ्यूल ऑयल टैंक पर यूनिट टाइम. और इसकी जो रेटिंग जो होती है वो किलो वाट पर आवर में होती है. ओके तो ये हमारा सेकंड कॉन्सेप्ट है जिससे आप मैथमेटिकल अप्रोच से आपको समझ में आई होगी. नाउ आपको मैं एक डाटा प्रोवाइड करता हूं जो कि जनरली ओरल्स में पूछे जाते हैं या इंटरव्यू प्लेसमेंट्स में भी पूछे जाते हैं. हमारा जो स्टोरेज टाइम जो होती है, स्टोरेज टाइम जहां हीट करते हैं, जो मैंने पहले ही बताया था, वो टेम्परेचर मेंटेन उसकी 38 टू 40 डिग्री सेल्सियस होती है. और वो राइज इन टेम्परेचर पर यूनिट टाइम जो होती है उसकी 0.4 डिग्री सेल्सियस पर आवर होती है. अगर हम बात करें सेटलिंग टाइम की, तो इसकी टेम्परेचर हम लोग 55 डिग्री सेल्सियस तक मेंटेन करते हैं. इसकी राइजिंग टेम्परेचर होती है पर यूनिट टाइम इज 4 डिग्री सेल्सियस पर आवर. अदर टैंक्स की बात करें, लाइक कुछ विंग टैंक्स होती है, अदर टैंक्स की बात करें, ओके कभी कभी विंग टैंक्स में भी बॉयलर्स पीरियड में फ्यूल ऑयल स्टोर किया जाती है, तो उसकी जो राइजिंग टेम्परेचर पर यूनिट टाइम जो होती है 1 डिग्री सेल्सियस पर आवर होती है. तो ये हमारा डाटा है जो फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है ओरल्स या मरीन इंटरव्यू की. सो ये डाटा याद रखें. एंड नेक्स्ट जाते हैं हम, जो थर्ड पर्पस था हमारा, थर्ड पर्पस इज अदर सर्विसेज. व्हाट आर द अदर सर्विसेज विच कंज्यूम स्टीम विच इज प्रोड्यूस फ्रॉम बॉयलर. आज बस हम लोग बेसिक डिस्कस करेंगे. नेक्स्ट जब आप वाटर ट्यूब बॉयलर में जाओगे तो वहां पर कुछ कंस्ट्रक्शन और फिर आगे की वीडियोज है. तो अदर सर्विसेस जहां स्टीम कंज्यूम्ड होती है, ठीक. फर्स्ट सर्विस इज अबाउट ल्यूब ऑयल प्यूरिफायर. जब मैं मरीन ऑक्सिलरी मशीन पढ़ाऊंगा तो आपको समझ में आएगी ल्यूब ऑयल प्यूरिफायर में कहां लाइन डायग्राम में होती है. बस अगर आपको पता है तो ल्यूब ऑयल प्यूरिफायर में यूज होती है. सेकेंड एलडीओ लाइट डीजल ऑयल प्यूरिफायर में इसकी यूज होती है. थर्ड इज सिप्स विसल में भी स्टीम कंजम्पशन होती है. फोर्थ इज बॉयलर लाइन सिम. फिफ्थ इज अबाउट ऑक्सिलरी एग्जॉस्ट लाइन स्टीम. ये भी मैं जब ऑक्सिलरी एग्जॉस्ट लाइन सिस्टम जब मैं बताऊंगा तो यहां पर आपको क्लियर आइडियाज पता आएगी कि कहां स्टीम की यूज होती है हीट अप करने के लिए. एंड नेक्स्ट इज जनरल सर्विस पंप में भी हमारी स्टीम की यूज होती है. जनरल सर्विस पंप. एंड नेक्स्ट इज अबाउट सी चेस्ट ब्लो आउट जनरली होती है. टू टाइप्स होती है, हाई सी चेस्ट, लो सी चेस्ट. वो भी मैं मरीन ऑक्सिलरी मशीन्स में ब्रीफली डिस्कस करूंगा, उसकी सेफ्टीज और उसकी कंस्ट्रक्शन वगैरह सारे डिस्कस करूंगा. सो सी चेस्ट ब्लो आउट में भी हमारा अदर सर्विसेज स्टीम कंज्यूम होती है. और मैंने ये सब तो बता ही दिया, हीटर वगैरह में होती है, फ्यूल ऑयल हीटर
या विस्कोथर्म, जब फ्यूल लाइन डायग्राम जब पढ़ोगे तो फ्यूल ट्रैवल होती है और उसकी विस्कोसिटी कंट्रोलर के लिए स्टीम से तो वाल्व रेगुलेशन रेगुलेट होती है, तो हीटर के लिए फ्यूल ऑयल हीटर बोल सकते हो या लुबोल फ्यूल ऑयल हीटर बोल सकते हैं हम लोग। ओके, एंड ग्लैंड सीलिंग रेगुलेटर में भी इसकी यूज होती है। ग्लैंड सीलिंग रेगुलेटर में भी स्टीम की यूज होती है। सोर सिस्टम, सोर में यूज होती है, जब आप पोर्ट में होते हो तब भी इसकी यूज होती है। और एयर इजेक्टर में भी इसकी यूज होती है। एंड सूट ब्लोइंग मैं आगे कवर करूंगा, ये बॉयलर का ही पार्ट है सूट ब्लोइंग। सो इन दिस वे ये सारे एप्लीकेशंस है जो कि ऑन बोर्ड शिप में यूज होती है बॉयलर की। एंड इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियोस वाटर ट्यूब बॉयलर की है, उसमें आपको कंस्ट्रक्शंस माउंट, उसके बाद मैं माउंटिंग्स पढ़ाऊंगा। वाटर ट्यूब बॉयलर में आप स्टीम ड्रम, हाउ स्टीम इज सेपरेटेड फ्रॉम वाटर, ये सब सारा पार्ट कवर किया गया है। और आज का वीडियो इतना ही पे एंड करते हैं, क्योंकि ये इंट्रोडक्शन पार्ट था, जस्ट ब्रीफ था बॉयलर की। सो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल।